बिहार में चुनावी तारीखों की घोषणा के बाद सियासी हलचल तेज। महागठबंधन आज कर सकता है सीट शेयरिंग का ऐलान। आरजेडी को 138, कांग्रेस को 52 सीट संभव। बिहार एसआईआर की वैधता को लेकर आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई। पिछली सुनवाई में कोर्ट ने कहा था वोटर लिस्ट रिवीजन में कुछ गलत मिला तो पूरी प्रक्रिया रद्द कर देंगे। सांसद विधायक पर हमले को लेकर बीजेपी का ममता के खिलाफ हल्ला बोल। दिल्ली में बंग भवन के सामने प्रदर्शन होगा। सुहेंदु बोले टीएमसी के संरक्षण में खास वर्ग की गुंडागर्दी। एमपी में 2 और कफ सिरप पर बैन। मात्रा से अधिक पाया गया है केमिकल। छिंदवाड़ा में 18 बच्चों की मौत। ड्रग कंट्रोलर समेत 3 अफसर सस्पेंड। पहाड़ों से मैदान तक बदला मौसम का मिजाज। कश्मीर, उत्तराखंड, हिमाचल में बर्फबारी। दिल्ली एनसीआर में बारिश से गिरा तापमान।